Pasha Osman Ali Patel, fondly called Pasha Patel, is a native of Latur, Maharashtra. At the young age of 24, he got politically active and from becoming president of village-level Shetkari Sangathan, went on to become state president of Shetkari Sangathan in 1992. Thereafter, upon joining BJP, he became vice president and later state general secretary of BJP Maharashtra. He became vice president of BJP Kisan Morcha of Goa and Maharashtra in 2001 and then went on to become vice president nationally, a position he holds till today. Mr. Pasha Patel's achievements and accolades won by him run into several pages. In a nutshell, it would perhaps be most appropriate to describe him as the man who helps the rural Indian farming agriculturists and pushes and convinces the government to declare a price for farming products that are remunerative to the farmers from time to time. As a past MLC and member of various government pricing commissions, he is literally the savior of the rural farm agriculturists to ensure them appropriate price for their sweat and toil on their farmlands. An orator par excellence, recognized by the Honorable President of India, he has in his lifetime up to now held and led innumerable marches, walks, workshops, committees, commissions, conferences, meetings, etc., with a single point agenda, how to get the best remunerative price to the farmer. At the same time, he has become and is one of the finest and most knowledgeable authorities on water harvesting and conservation, especially for drought-prone areas. As president of Phoenix Foundation, Mr. Pasha Patel has many firsts to his credit, comprising supporting and initiating the start of Diploma in Agricultural Engineering, BTech for Agricultural Engineering, driving Track and Driving Simulator Academy, College of Food Technology, Soil Testing Laboratory, Diploma Engineering in Bamboo Technology, and much more. Accompanying Mr. Pasha Patel is Mr. Mahesh Sharda, President of Indian Cotton Association Limited, ICAL, an organization providing Herculean support to cotton growers in India and who shall be introduced by Mr. Pasha Patel. A man with unique talent, with unique passion, with unique vision, all to support rural upliftment. Ladies and gentlemen, please join your hands to welcome Mr. Pir Pasha Osman Ali Patel, fondly called Pasha Patel, and along with him, let us welcome ICAL President, Mr. Mahesh Sharda. Mr. Patel talks to us today on climate change. Welcome, sir. Mic is on, Pasha ji. Yes. Bhaiyo aur bahno, मुझे बड़ी प्रसन्नता हो रही है कि मैं मेरे जीवन के 42 साल मैंने किसानों में काम किया है. किसानों के लिए पुलिस की लाठियां भी खाई, जेल भी गए, और अभी जिन पुलिसों के लाठी खाई अब उस पुलिसों के सामने मुझे मिनिस्टर ऑफ स्टेटस का स्टेटस है, वो सल्यूट भी करते हैं. लेकिन ऐसा कभी लगा नहीं था जिंदगी में कि मुंबई में आके आप जैसे लोगों के सामने स्पीच करने का मौका मिलेगा, ऐसा कभी नहीं लगा था. लेकिन चलो, लॉटरी लग गई. आज मैं आया हूँ तो रोटरी क्लब मुंबई सेंटर, हमारे आदर्श बगारिया जी ने मुझे न्योता दिया और हरजीत सिंह जी ने मेरा सम्मान किया, इसलिए मैं इनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ. भाइयों, आपने मेरे बारे में कुछ देखा है और मुझे तो लगता है अभी कुछ बताने की ज़रूरत है नहीं, लेकिन फिर भी 25 मिनट मिले हैं तो ये मौका मैं ज़िंदगी से कैसे जाने दूँगा. मैं ऐसे गांव में पैदा हुआ कि जहाँ मैं ग्राम पंचायत का मेंबर भी नहीं बन सकता था, विधायक तो छोड़ो, लेकिन
मैं किसान का बेटा हूं, खेती करना मेरा धर्म था, मैं खेती करता था, लेकिन खेती करते वक्त कॉलेज में से जब डायरेक्ट खेती में चले गए और खेती में का दुख देखने के बाद ऐसा लगा खेती करना यानी नरक में रहना है, ये नरक कुछ अच्छा नहीं है, इसलिए सुसाइड करना चाहिए। जैसे किसान आप आम दिन हर दिन आप पढ़ते हैं पेपर में कि एक इतने किसान सुसाइड किए, उतने कैसे इतने किसान सुसाइड किए, मैंने उस मानसिकता से निकल चुका हूँ। मैंने भी सुसाइड करने का निर्णय लिया, उस मानसिकता में चला गया, लेकिन उस समय मुझे कुछ ऐसे लोग मिले, उन्होंने मेरा मन परिवर्तन किया और उन्होंने कहा कि मरने के बजाय आप किसानों के लिए संघर्ष करो, और मैंने वो निर्णय स्वीकार किया। जिंदगी के 42 साल किसानों के लिए संघर्ष करते करते आज आपके सामने हूं। अभी पूनम जी गई, मुझे भारतीय मैं किसान आंदोलन 22 साल किया शरद जोशी जी के साथ में, आपने सुना होगा शरद जोशी आईएएस थे बर्न में, 15 साल उन्होंने नौकरी की और भारत में आके उन्होंने किसान का संगठन खड़ा किया, उनके साथ में 22 साल मैंने काम किया। और फिर 2000 में प्रमोद जी और गोपीनाथ मुंडे जी मुझे बोले कि अकेला तू उधर क्या काम करेगा, तू हमारे साथ आ काम करने के लिए। मैंने भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन की और भारतीय जनता पार्टी में मैंने काम करना शुरू किया। उस समय कुछ लोग बोलते थे कि पाशा पटेल तो मुस्लिम है और भारतीय जनता पार्टी में क्या करेगा। तब शरद जोशी ने द वीक नाम के मैगजीन में एक इंटरव्यू दिया था, उन्होंने कहा पाशा पटेल तुम बीजेपी में जाओ, एक तो बीजेपी सुधरेगी नहीं तो मुसलमान सुधरेगे, कुछ ना कुछ होगा, अब जाओ। और मैंने भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन की और मेरे बारे में नरेंद्र मोदी जी ने दो शब्द कहे, वो आपके सामने बताना चाहता हूं। नरेंद्र मोदी जी ने अहमदाबाद में 2017 में मेरे बारे में एक बात कही थी कि देश में किसान नेता कैसा पैदा होता है। देश में किसान नेता पैदा होता है जो किसान के घर में लड़का पैदा होता है वो नेता होता है, उसके बाद उसको किसान नेता कहा जाता है, जैसे कि चौधरी देवीलाल है, चौधरी चरण सिंह है और शरद पवार है। लेकिन नरेंद्र मोदी जी ने कहा भाइयों किसान नेता कैसे पैदा होना चाहिए, उस नेता की बात सुनकर किसान उस नेता की जात और धर्म भूलना चाहिए, सही उसको किसान नेता कहना चाहिए। और उसी तरीके से आज पूरे देश में मुझे किसान नेता बोल के जो मान्यता मिली है वो उसके वजह से मिली है। भाइयों जात धर्म ये बहुत आजकल बहुत बड़े लपड़े चल रहे हैं। मैं मेरे जिंदगी की एक बात आपको बताना चाहता हूँ, मैं मुसलमान हूँ ये पाप है क्या पुण्य है मुझे नहीं मालूम, लेकिन मैं पैदा होने से पहले भगवान को अर्जी नहीं किया था आदरणीय देवा सन विवि विषय योग्य जात मिलने बाबत। महोदय उपरोक्त विषय विनंती की मी 9 महीने 7 दिवसानंतर पृथ्वीवर येणार आहे, तू मला योग्य जात दे, तू जर योग्य जात दिलास तर मी तुझे उपकार आयुष्यभर विसरणार नाही, तुझा टिंबटिंब। जात ये अपघात है और जात अगर अर्ज करके मिलती थी ना तो मैं भगवान के प्राइवेट सेक्रेटरी को पटाता था, उसको बोलता था 2 कोटी ले और 4 कोटी ले, लेकिन मुझे सोनिया गांधी के पेट में जाना है, दूसरी तरफ नहीं जाना है। भगवान बोलता था वैसा क्यों, मैं बोला डायरेक्ट नेशनल प्रेसिडेंट बनने को मिलता यार, उधर ही भेजे कहा है कोई इतने सब मगजमारी करने का। लेकिन ये किसी के हाथ में नहीं है। एक राष्ट्र संत तुकड़ोजी महाराज नाम के एक संत है, अमरावती डिस्ट्रिक्ट में थे, उन्होंने कहा परी तो सारा वर्णाश्रम हून बसला ब्रह्म, ब्राह्मण जोड़े शिवने शिला गेला, शूद्र कथा कीर्तने करू लागला, जेनी जे काम करावे तेनी तीच जात सांगावी। तब से हमने खेती और किसान ये हमारी जात बनाई है और हम उसमें काम कर रहे हैं। भाइयों अब किसान सोसाइट क्यों करता है 2 लाइन में बताता हूं मैं। आप सब इंडस्ट्रियलिस्ट है, आपकी इंडस्ट्री में 100 रुपये लगा रहे हैं आप और 80 रुपये का अगर माल बनेगा तो सरदार जी आप इंडस्ट्री चलाओगे क्या? बिल्कुल नहीं। लेकिन सबसे पागल दुनिया में कौन है तो किसान है।
₹100 लगाता है और ₹70 लेता है, फिर भी अपनी इंडस्ट्री चलाता है और आप सब लोगों को खाना खिलाता है और खुद भूखा रहता है। और जब सब रास्ते बंद हो गए तो आखिरी रास्ता सुसाइड कब होता है? दुनिया में जीने के सारे रास्ते बंद होने के बाद आखिरी रास्ता सुसाइड होता है, इसलिए किसान सुसाइड करता है। मैं सुसाइड क्यों होता है इसके दो लाइन आपको बताना चाहता हूं। आप ज्वार खाते हो, बाजरा खाते हो, गेहूं खाते हो, चावल खाते हो, आप अगर फाइव स्टार होटल में अगर बिरयानी खाओगे वेज बिरयानी तो उसको ₹500 की प्लेट मिलती है। क्या आपको पता है कि ये जो राइस बनता है और गेहूं बनता है, ये बनाने का काम करने वाला जो किसान है ना, उसकी हर दिन की मजदूरी कितनी पकड़ी जाती है कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में? ₹200। एक दिन को एक किसान को ₹200, और ₹200 उसको मिलते हैं, और वो 200 में क्या करना चाहिए? वो उसकी बीवी, उसका बच्चा, उसका बूढ़ा और उसकी बूढ़ी, ऐसे पांच लोगों का घर ₹200 में चलाना लगता है। क्या ये मुमकिन है वो जिएगा? क्या वो मुमकिन है वो जी पाएगा? नहीं। लेकिन फिर भी वो जिंदा रहता है लोगों को खिलाने के लिए और खुद जीने के लिए। ये सही खेती में का एक सबसे बड़ा दोष है। एक लाइन आपको मैं बताना चाहता हूं कि मैंने एक बार ऐसी बात कही थी कि किसान की मजदूरी कैसी हो, स्किल्ड अनस्किल्ड, आप सारे स्किल्ड है और अगर बिजनेस देखा जाए तो मैं अनस्किल्ड हूं, तुम्हारे ऑफिस में का प्यून भी स्किल्ड है और मैं इतना काम करके इतनी अकल रहते हुए भी मैं अनस्किल्ड हूं। स्किल्ड अनस्किल्ड, मैं बोला आप सब अगर स्किल्ड है तो आपको मेरे खेत में लेके जाओ, उसको बोलो ये बाजरा स्विंग करके बताओ। आप बोलेंगे मूर्ख है क्या, मुझे कैसा बाजरा आएगा? तो उसी तरीके से आपके आपके क्षेत्र में आप तज्ञ है, मेरे खेत में मैं तज्ञ हूं। आपको अगर स्किल्ड बोल के अगर तनख्वाह मिलती है तो मैं भी खेती में स्किल्ड हूं, मुझे क्यों ₹400-500 नहीं मिलता? ये मेरा सबसे बड़ा सवाल है, लेकिन इस सवाल का जवाब आज तक कुछ मिला नहीं। रहने दो, ऐसी हालत में भी हम खेती करते हैं, लेकिन आज खेती के सामने एक नया संकट है जो तुमको और मुझे ले डूबेगा। क्या संकट है? हमारे बाप दादा के जमाने में 100 दिन बारिश होती थी, 100 दिन। अब 100 दिन की बारिश 2 दिन पे आ गई है। 100 दिन की बारिश नक्षत्र पे रहती थी। मैं आपको मराठी में बताता हूं नक्षत्र। एक नक्षत्र का नाम लिया तो नक्षत्र का नाम लेने के बाद वो नक्षत्र में जो बारिश आती थी ना, वो बारिश आने से इकोनॉमी पे क्या फर्क होता है, किसान की इकोनॉमी पे क्या फर्क होता है, देश की इकोनॉमी पे क्या होता है? हमारे पूर्वजों ने स्लोगन बनाया था, क्या क्या स्लोगन थे? उतरा नाम का एक नक्षत्र है, पड़ला उतरा भात खेना कुतरा, यानी उतरा बारिश अगर बरसी तो कुत्ता भी राइस नहीं खाएगा, इतना पैड़ी पैदा हो जाएगा, ऐसा स्लोगन था। पड़ला उतरा भात खेना कुतरा, पड़ला मगा ढगाकड बगा, पड़ला हस्त शेतकरी झाला मस्त, पड़ल्या स्वाई साथी पिकतील माणिक मोती, पड़ल्या चित्ती पड़तील भित्ती, आला पोळा पाऊस झाला भोळा। इसका मतलब ये सारे नक्षत्र के स्लोगन थे। घड़ी का काटा आगे पीछे होता था लेकिन बारिश आगे पीछे नहीं होती थी। लेकिन अब क्या हो गया है, 27 नक्षत्र थे, अब 27 नक्षत्र के बजाय सिर्फ 2 नक्षत्र रह गए हैं। एक तो बादल फटना या ड्रॉट, इसके सिवा तीसरा नक्षत्र नहीं है। आप बताओ 27 पे से 2 पे आके पहुंचे हैं, 100 दिन का पानी 2 दिन पे आने वाला है। आप एक बताइए कि आपके घर में जो नल से पानी आता है वो 100 दिन आने वाला पानी अगर 2 ही दिन आने वाला है, एक तो पाइप फटेगा नहीं तो पानी नहीं आएगा। इसलिए अब ये क्या होगा पता नहीं। मैं जिस डिस्ट्रिक्ट से आया हूँ, लातूर डिस्ट्रिक्ट से, 2 लाइन मेरे डिस्ट्रिक्ट के बारे में बताना चाहता हूँ। भाइयों, पहले गांव में मुस्लिम का लड़का अगर हिंदू का लड़का मुस्लिम के लड़के को अगर देखता था वो बोलता था क्या चल रहा है बे, जुम्मा को जुम्मा। लेकिन 3 साल पहले लातूर को 400 किलोमीटर से पानी लाना पड़ा
तब मुस्लिम का लड़का हिंदू के लड़के को बोल रहा क्या आश्चर्य रे महीने को महीना, हम सात दिन में नहाते थे तुम तो महीने को नहा रहे रे। भाइयों बारिश इस तरीके से चली गई। इस साल की मैं बात बताना चाहता हूँ, इस साल लातूर के कलेक्टर ने लातूर में चार महीने का हमारा मौसम बारिश आने का, बारिश नहीं आई। लातूर कलेक्टर ने क्या कहा, लातूर कलेक्टर ने कहा कि इस साल मैं आपको नल से पानी नहीं पिला सकता। क्या ये लातूर महाराष्ट्र और देश की बात है? नहीं, लास्ट ईयर केपटाउन की सरकार ने भी यही सेंटेंस कहा था। क्या कहा था केपटाउन के सरकार ने, दक्षिण अफ्रीका की राजधानी केपटाउन, केपटाउन के सरकार ने भी कहा था कि हम पानी नहीं पिला सकते। जो स्थितियां केपटाउन में बनी थी वही स्थितियां हमारे लातूर में बनी है। आसमान से पानी नहीं आ रहा है, जमीन में पानी बिल्कुल नहीं है। इस साल जो मानसून वापस जाता है तब तीन दिन बारिश आई, इसलिए हम पानी पी रहे हैं, वरना हमको पानी पीने को नहीं मिलता था। ये सिचुएशन है। अब इसके क्या क्या परिणाम हो रहे चार लाइन में मैं बताना चाहता हूँ। पहली बात ऐसी है कि मुंबई और दिल्ली गैस चैम्बर बन गए हैं। आपको पता है 20 साल पहले हर आदमी के पास मोबाइल रहेगा, कोई बताता था? कोई बता नहीं सकता। इसलिए मैं आज आपको भविष्य बताना चाहता हूँ। अब 10 साल के बाद आपके पास जो मोबाइल है ना, और एक चीज़ आपके साथ रहेगी, ऑक्सीजन का सिलेंडर रहेगा। हर आदमी के पास एक एक सिलेंडर, ये सिलेंडर पानी नहीं आएगा। ये सारी चीज़ें क्यों हैं? तो क्लाइमेट चेंज के वजह से। इसलिए अब मैं क्लाइमेट चेंज में क्या कर रहा हूँ आपको एक लाइन में बताता हूँ। मैंने 2 साल पहले 1,00,000 नीम के पौधे लगा लिए मेरे गांव में, 1,00,000। लास्ट ईयर मैंने क्या किया, लास्ट ईयर मैं मेरे जमीन में 35 एकड़ बांस लगा दिया। बांस क्यों लगाया मैं, एक आदमी को साल को 280 किलो ऑक्सीजन लगता है और एक बांस का पेड़ 350 किलो ऑक्सीजन देता है। चलो अपने अपने पुरता तो ऑक्सीजन अपन लगाना पड़ेगा, इसलिए मैंने 35 एकड़ बांस लगाए। लेकिन जो बाकी किसान हैं उनके खेत में भी बांस लगनी चाहिए, इसलिए मैंने टिश्यू कल्चर लैब, आदर्श बगारिया जी यहाँ बैठे उनके और हमारे सहयोग से हमने 40,00,000 पौधे साल को लगाने के लिए टिश्यू कल्चर लैब बनाई। बांस के उपयोग क्या क्या है इस बताने के लिए हमने गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र की तरफ से देश का पहला कॉलेज बनाया हमने, बांबू इंजीनियरिंग। ऑटोमोबाइल्स इंजीनियरिंग बंद हो रहे, मैकेनिकल इंजीनियरिंग बंद हो रहे, इसलिए हमने बांबू इंजीनियरिंग शुरू किया है। बांबू से देश बच सकता है, बांबू से इंसान बच सकता है। मैं आप सब लोगों को सिर्फ एक प्रार्थना करने के लिए आया हूँ। मेरी प्रार्थना मेरे भाषण का अंतिम, क्यों तो मैं तो 10 घंटे भी बात कर सकता हूँ लेकिन इधर तो समय सीमा है, बरोबर है, तो इसलिए मैं अब समय पे मेरी बात खत्म करना चाहता हूँ। मैं आपको एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, मैं किसके सामने बोलने के लिए खड़ा हूँ, देश को पोलियो मुक्त जिन लोगों ने किया उनके सामने मैं खड़ा हूँ, आपको सलाम है। पोलियो मुक्त किया देश ने, अगर आप तय करोगे तो कुछ भी नामुमकिन नहीं है। अभी पूनम महाजन ने कहा कि आप प्रोग्राम बनाओ हर जिले का अलग अलग, लेकिन एक बात बताऊं मैं, एक नदी थी, उस नदी में एक नाव चलाने वाला आदमी बैठा था इधर से उधर लोगों को ले जाने के लिए। एक प्रोफेसर आए नदी पार करने के लिए, नाव में बैठ गए और प्रोफेसर को जरा खुजली हो गई, कुछ तो नाव चलाने वाले से बात करना चाहिए। उन्होंने वो नाव वाले को बोला, क्यों रे तुझे मैथमेटिक्स आता है क्या? तो नावाड़ी बोला, सर मैं स्कूल गया ही नहीं तो मैथमेटिक्स कैसे पता चलेगा। उन्होंने कहा कि तेरी जिंदगी 25% खत्म हो गई। फिर प्रोफेसर ने कहा, क्यों रे तुझे सोशल साइंस आता है? नावड़े ने बोला, नहीं सर, तो तेरी जिंदगी 50% गई। बोले उसके बाद बोले, तू वो ग्रह तारी की स्टडी किया क्या? वो बोले नहीं। तो वो प्रोफेसर ने नावाड़ी को बोला कि तेरी जिंदगी 75% फैल गई। उतने में हवा छूटी, हवा छूटने के बाद वो नाव चलाने वाले ने प्रोफेसर को पूछा, क्यों प्रोफेसर तैरने को आता है क्या? वो बोले, नहीं आता सर, तेरी जिंदगी 100% फेल गई। बोले, अब तो मरता है। भाइयों, इंग्लैंड के होने वाले राजा ने कहा
कि पृथ्वी पे मानव जाति बचाने के लिए सिर्फ और सिर्फ 10 साल बचे हुए हैं, 10 साल बचे हुए हैं, और ये 10 साल में तुम अगर मेहनत नहीं करेंगे तो न रहे बांस तो न बजे बांसुरी, मानव जाति का अंत अवश्य होने वाला है, लेकिन हमारे पास 10 साल बचे हुए हैं। मेरी इस तरफ ध्यान क्यों गया, मैं आपको दो चीज सिर्फ बताना चाहता हूं। इंडस्ट्रियल युग जो शुरू हुआ तब पृथ्वी पे का कार्बन का प्रमाण क्या था, 280 ppm था, ये इंडस्ट्रियलाइजेशन शुरू होने से पहले। 2009 में 384 हो गया कार्बन कंसंट्रेशन, 2018 में 405 हो गया, 2019 में 412 हो गया। पृथ्वी सुरक्षित रहने के लिए 350 ppm होना चाहिए, और पृथ्वी धोखा, पृथ्वी को जब धोखा होता है जब 450 ppm रहता है। अब हुआ क्या है, 412 है, 450 हो गया, तो न तुम जीने वाले न मैं जीने वाला, तुम्हारे मेरे पास 10 साल बचे हुए हैं। मैं किसानों में काम करने वाला, मैं कार्यकर्ता, सब छोड़ के मैं अभी नए काम में लगा हूँ। मैंने टिश्यू कल्चर तो बनाई बनाई, लेकिन अब मैंने कम्युनिटी रेडियो शुरू किया है। मेरे हाथ से जितना होता है मानव जाति को बचाने के लिए उतना काम मैंने शुरू किया है। मैंने रेडियो चालू किया है मेरे लातूर में, कम्युनिटी रेडियो, रेडियो का नाम रखा है पृथ्वी रक्षण, सीटी से संरक्षण, और एक जन आंदोलन, इंसान को बचाने के लिए एक जन आंदोलन खड़ा करने की जरूरत है। और वो जन आंदोलन खड़ा करने के लिए जो हृदय चाहिए, जो मानसिकता चाहिए, जो विचार चाहिए, वो सारे के सारे जिन लोगों में है, वो सारे के सारे लोग यहाँ बैठे हुए हैं। इसलिए आपको प्रार्थना करने के लिए मैं इस मंच का उपयोग करता हूँ, और आप सब लोगों को एक बात बताना चाहता हूँ। अग्रवाल जी, कोई कुछ भी बोलो, जब तक झाड़ नहीं रहेगा तब तक मानव जात नहीं रहेगी। इस साल पूना में 23 लोग, पूना में बाढ़ आ गई, 23 लोग मरे। नागौर राजस्थान में पहली बार क्या हो गया, ये ओला पड़ गया। अरे सांगली और सातारा को देखो, सांगली और सातारा में कितनी बारिश आ गई, 100 साल के बाद पहली बार 35 फीट गांव के ऊपर बारिश आ गई। 2006 में बारिश इतनी बड़ी बाढ़ आई थी, लेकिन वो 31 दिन बारिश होने की वजह से आई थी। इस बार उतनी बाढ़ आई 9 दिन बारिश होने की वजह से। गांधी सागर मध्य प्रदेश में जो डैम है, वो डैम के ऊपर से पानी बहना शुरू हो गया। इस साल दिल्ली में सबसे ज्यादा ठंडी हो चुकी है। ये सारी बातें अगर सुने तो, और एक आपको बात बताता हूं, आईसीआर के डीजी महापात्रा, अब तक तुमने सुना है ट्रेन 1 घंटा लेट चल रही है, ट्रेन 2 घंटे लेट चल रही है, बस 1 घंटा चल रही है, लेकिन हमारे देश के आईसीआर के डीजी महापात्रा जी ने कहा मौसम 1 महीना लेट चल रहा है। अब आम खाने के बाद आपको पता चला इस साल आम का माहौल मौसम 2 महीने लेट चल रहा है। ये सब लेट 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 सब मानव जाति को बर्बाद करने के लिए है। मानव इतना शाना हो गया कि पृथ्वी पे अपना हक जमाने की कोशिश शुरू किया। चाइना का जो हाल है, तो मैंने चाइना के बारे में सिर्फ 2 लाइन बतानी है मुझे। एक जमाना ऐसा था कि चाइना में चिड़िया बहुत हो गई, चाइनीज लोगों ने चिड़िया को मार दिया। चिड़िया को मारने के बाद एक अलग नमूने का पक्षी ऐसा निकला जिससे पूरे चाइना पे छो हो गई। सारे साइंटिस्टों ने सोचा कि ऐसा क्यों हो गया, जब चिड़ी जीवित थी तो इस परिंदे के वो अंडे खाती थी, चिड़ी खत्म हो गई इसलिए सब ऐसा बढ़ गया। ये एक में एक, एक से एक, एक से एक जुड़ा हुआ है। क्लाइमेट चेंज ये दुनिया की सबसे बड़ी परेशानी है, दुनिया के सबसे बड़ा संकट है, इंसान के सामने का बहुत बड़ा यह सवाल है। आज मैं आप सब लोगों को एक ही विनंती करना चाहता हूं, वो विनंती यह है कि हम सब मिलके 2 काम करना जरूरी है। एक काम, आपको ऑक्सीजन चाहिए, आपको पीने को पानी चाहिए। बंबई में तो झाड़ नहीं लग सकता, जगह नहीं है, बराबर है, तो जहां जगह है वहां झाड़ लगाओ। आप लाइट कैसी है
कि जहां पे तुम सोलर एनर्जी लगा सकते हो वहां से लाइट इधर ला सकते हो। इसी तरीके से जहां झाड़ है वहां झाड़ लगाएंगे। आपके पास पैसे है, मेरे पास जमीन है, दोनों मिलके आएंगे, इंसान जाति बस्ती के देखेंगे, झाड़ की क्या जरूरत है, झाड़ के कारण क्या है, झाड़ क्यों लगाना चाहिए, झाड़ के वजह से बारिश आती है क्या नहीं, ये संशोधन का सब्जेक्ट है। लेकिन आसमान से आई हुई बारिश जमीन में अगर जाना है तो झाड़ के बगैर ये हो नहीं हो सकता, इसलिए झाड़ की बहुत जरूरी है। मैं आप सब लोगों को तहे दिल से आपका शुक्रिया भी अदा करता हूं, और आप सबको एक बात मैं कहना चाहता हूं कि भाइयों, मानव जाति को बचाने के लिए 10 साल बचे हुए हैं। ये 10 साल तुम और मैं मिलके क्लाइमेट चेंज पे खर्च करेंगे, यही आपसे विनंती करके यही मैं रुकना पसंद करता हूं। जय हिंद, जय भारत। बहुत खूब पाशा भाई, बहुत खूब। एक छोटी सी भेंट आपकी यहां उपस्थिति के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने समय निकाला। आदर्श, कैन यू ज्वाइन? जेपी, यू ऑल्सो कम। Rotary International District 3141 is pleased to honor Shri Sayyid Pasha Usman Saab Patel and confers upon him Exceptional Service Award for his exceptional service in instilling dignity to the farmers and contributing towards economic empowerment of rural India, 8th and 9th of February, Umang, Discon, signed Larry Dimit, Arjit Talwar. Come there. Come. Ladies and gentlemen,